आज अचानक पापा का फ़ोन आया कि मैं वानी से मिलने के लिए आ रहा हूँ और यहाँ से ज़्यादा दूर नहीं है हमारा घर, यहाँ से 5-6 किलोमीटर पे ही हमारा घर है। तो पापा लुबी से मिलने के लिए आ गए थे। तो यहाँ पे मैंने फटाफट से ना चावल रख दिए थे और दाल गला दी थी और यहाँ पे मैं खाना बना रही थी, तो हस्बैंड भी बीच-बीच में आ रहे थे हेल्प करने के लिए। और वानी तो ना दादा के पास इतनी खुश थी ना कि उसको किसी और की ज़रूरत नहीं पड़ रही थी आज, तो वो बहुत खुश थी पापा के साथ। वानी के दादाजी ज़्यादा देर तक वानी से दूर नहीं रह पाते, वो आ गए थे उससे मिलने के लिए, कभी भी आ जाते हैं पापा तो। और यहाँ पे मैंने ना आज कपड़े डाले हुए हैं बाहर, काफ़ी बहुत सारे कपड़े थे बाहर डालने के लिए। तो आजकल ना बहुत तेज़ की धूप लग रही है, तो मैं सुबह बाल धो लिए थे, तो मैंने बाहर पे थोड़ी बहुत बाल सुखाए, फिर मैं अंदर आई और हमारा खाना बन गया था। लंच करने के बाद शाम के टाइम मैं लुब्बी को लेके छत में गई, और छत में तो शाम का टाइम आजकल इतना अच्छा रहता है ना, क्योंकि दिन भर धूप रहती है और शाम के टाइम एकदम अच्छा हो जाता है मौसम। तो यही था मेरा आज का दिन। बाय।